हेलो दोस्तों, छींक आना एक बहुत ही सामान्य प्रक्रिया है। अर्थ पर मौजूद हर व्यक्ति अपने जीवन काल में जरूर छींकता है। तो आइए इस वीडियो के माध्यम से समझते हैं आखिर हमें छींक क्यों आती है। लास्ट में आप इसकी स्पीड जानकर चौंक जाएंगे। हमारी नाक के अंदर एक म्यूकस झिल्ली होती है। दूसरे शब्दों में समझे तो नाक के अंदर एक मेम्ब्रेन होती है। जब इस झिल्ली की नर्व्स पर सूजन आती है तो उसमें खुजलाहट होने लगती है। इसी वजह से छींक आती है। छींक में नाक और मुंह से हवा बहुत तेजी के साथ निकलती है। वैसे तो नर्व्स में सूजन जुकाम के कारण आती है, लेकिन कभी कभी कोई पदार्थ जब नाक के अंदर चला जाता है तो नर्व्स इनकम्फर्टेबल महसूस करती हैं। तब इस पदार्थ को बाहर निकालने के लिए छींक आती है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दूं, हमारी छींक की स्पीड किसी मोटर बाइक या गाड़ी से भी तेज होती है। छींक के दौरान हमारे नाक व मुंह से 160 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से हवा बाहर निकलती है। दोस्तों, अगर आपने इस वीडियो से कुछ नया सीखा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना।